अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इधर रिपोर्ट आपको बताते चलें। सिंध, पंजाब और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में 20 से 22 तारीख तक बारिश के इम्कानात मौजूद किए गए हैं, जिसमें सिंध और बलूचिस्तान में ज़्यादा सिलसिला जारी है। और आपको पता चले पंजाब में भी कहीं पर मौसम खुशगवार होगा, कहीं पर बारिश के इम्कानात मौजूद किए गए हैं। बात करें सिंध की तो सिंध के मुख्तलिफ इलाके नशर फरोज, मोरो, सकरंड, लाड़काना, दादू, जेकमाबाद, बदीन, ठट्टा, कराची, मीरपुर खास, खैरपुर और सिंध के अंदरूनी सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के इम्कानात मौजूद किए गए हैं। जो ज़ोरदार सिलसिला है वो सिंध और बलूचिस्तान में ही चलेगा। साहिल सिंध और बलूचिस्तान में 20 से 22 तारीख तक ज़ोरदार सिलसिला चलेगा। और आपको सिंध बलूचिस्तान में सैलाबी सूरत हाल बन चुकी है। अधिक तफसील जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।